नमस्कार साथियों। और ये हैं पुरोहित जी, जो कि सोच रहे हैं कि तुम कब आओगे। उनका ऐसा सोचना इसलिए है क्योंकि इतने सुंदर पहाड़ों से जो है लोग पलायन कर चुके हैं और इन जैसे लोग यह सोचते सोचते बड़े परेशान हो जाते हैं कि अरे वो पलायन करने वालों, तुम कब आओगे। तो कैसा लगा दोस्तों आपको ये।